أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. قرآن مجید کے مضامین کے خلاصے کے سلسلے میں آج 15ویں پارے کا آغاز ہو رہا ہے. 15ویں پارے کے آغاز میں ہی سورہ بنی اسرائیل کا آغاز ہو رہا ہے. سورہ بنی اسرائیل, اس کا دوسرا نام سورۃ الاسراء بھی ہے. اس کو سورہ بنی اسرائیل اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں بنی اسرائیل کا تذکرہ ہے, اس لیے سورت کا نام سورہ بنی اسرائیل رکھا. یہ نام قرآن مجید میں 15ویں پارے کی آیت 101 میں موجود ہے. فَاسْأَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ. اور پھر سورہ اسراء اس کا نام اس لیے رکھا گیا کہ اس کی پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے اسراء کا ذکر کیا. اسراء کا معنی ہوتا ہے راتوں رات چلنا, راتوں رات سفر کرنا. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. پاک ہے وہ ذات جو راتوں رات اپنے بندی کو لے گئی مسجد حرام سے مسجد اقصی تک. کیونکہ اس میں پہلا لفظ اسرا, سبحان الذی اسرا بعبده آ رہا تھا. اسرا یہ ماضی کا صیغہ ہے اور سورت کا جو نام ہے وہ ہے سورۃ الاسراء, کیونکہ اسرا ماضی ہے اور اسراء یہ باب افعال کا مصدر ہے. تو اس سورت کے دو نام ہوئے, سورہ بنی اسرائیل بھی اور سورۃ الاسراء بھی. سورہ بنی اسرائیل یہ ترتیب توقیفی کے اعتبار سے, قرآن مجید کی ترتیب کے اعتبار سے یہ سورت نمبر 17 ہے, اور نازل ہونے کے اعتبار سے یہ سورت نمبر 50 ہے. یہ مکی سورت ہے, ہجرت سے پہلے نازل ہوئی. اس میں کل 111 آیات ہیں اور 12 رکوع ہیں. اسرا کا معنی ہمیں معلوم ہوا, راتوں رات لے جانا. چنانچہ اس واقعے میں واقعہ معراج کا ذکر ہے, جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے جایا گیا. پھر مسجد اقصی سے سدرۃ المنتہی تک جو معراج کا حصہ ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے 27ویں پارے میں سورۃ النجم کے اندر ذکر فرمایا. واقعہ معراج یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت بڑا معجزہ ہے, اور ہمارا ایمان ہے کہ یہ واقعہ جو معراج ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیداری کی حالت میں پیش آیا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے سفر کے دوران بہت سے واقعات دکھائے. اس سورت کی پہلی آیت میں واقعہ معراج ہی کی طرف اشارہ ہے کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئی. اس دور میں مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ مکہ مکرمہ سے لے کر مسجد اقصی یعنی فلسطین تک 40 راتوں کا سفر ہوتا تھا اونٹوں پر, جو کہ اللہ تعالیٰ چند لمحات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گیا. پھر اس کے بعد سورہ بنی اسرائیل میں بنی اسرائیل کا فتنہ اور فساد بیان کیا گیا کہ یہ بنی اسرائیل تورات کی مخالفت کرتے تھے اور انبیاء کو ناحق قتل کرتے تھے. چنانچہ ان پر بخت نصر اور اس کے لشکر کو مسلط کر دیا گیا, جو پورے ملک میں ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک پھیل گئے. انہوں نے علماء اور ان کے سرداروں کو قتل کیا, بیت المقدس کو ویران کر دیا اور بہت سارے اسرائیلیوں کو گرفتار کر لیا. دوسری بار یہود کا فتنہ و فساد اس وقت عروج کو پہنچا جب انہوں نے حضرت زکریہ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کیا, اور پھر اس وقت
अल्लाह ताला ने बाबिल का एक बादशाह जिसे बीरदूस के नाम से याद किया जाता है उन पर मुसल्लत कर दिया। यहूद की बनी इसराइल के फितन और फसाद की ये तारीख रही, यही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी यही कुछ ये लोग करते रहे, यहां तक कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को गलबा अता किया और उन्हें जजीरे अरब से निकाल दिया। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की अजमत का जिक्र फरमाया और उसके बाद अल्लाह ताला ने इंसानी फितरत और तबीयत का ख्याल करते हुए अल्लाह ताला ने तकरीबन 13 आदाब व अखलाक जिंदगी के बयान किए। आयत नंबर 23 से आयत नंबर 39 तक अल्लाह ताला ने जो 13 आदाब जिंदगी बयान फरमाए वो हमारी जिंदगियों के लिए एक अहम तरीन जिंदगी का गोशवारा है, जिंदगी के लिए नसीहतों का एक पूरा का पूरा प्रोग्राम है। आयत नंबर 23 से 39 तक जिन 13 इस्लामी आदाब व अखलाक को बयान किया गया उनमें से एक ये कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करो, और दूसरा ये कि वालिदैन के साथ अच्छा सुलूक करो, तीसरा ये कि रिश्तेदारों मिस्कीनों और मुसाफिरों को उनका हक दो, नंबर 4 माल को फजूल खर्ची में ना उड़ाओ, नंबर 5 ना इतनी कंजूसी करो और ना इतना खुला हाथ रखो कि कल को पछताना पड़े, नंबर 6 अपनी औलाद को मुफलिसी के डर से कत्ल ना करो, नंबर 7 जानदार को ना हक कत्ल ना करो, नंबर 8 यतीम के माल में नाजायज अमल दखल ना करो, नंबर 9 वादा करो तो उसे पूरा करो, नंबर 10 नापतुल में पूरा पूरा दिया करो और लिया करो, नंबर 11 जिस चीज के बारे में तुम्हें तहकीक ना हो उसके पीछे ना पड़ा करो, नंबर 12 जमीन पर अकड़ कर ना चलो, नंबर 13 अल्लाह ताला के साथ किसी को माबूद ना बनाओ, उसके साथ किसी को शरीक ना करो। अल्लाह ताला ने सूरह बनी इसराइल के अंदर जहां हमें बहुत से आदाब जिंदगी के सिखाए वहां अल्लाह ताला ने हमें आयत नंबर 23 और 24 के अंदर खास तौर पर जब माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो उनके साथ अच्छा सलूक करने का तरीका बताया। अल्लाह ताला ने सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 23 और 24 में जब माँ बाप बूढ़े हो जाएं तो उनके साथ कैसा सलूक रखना चाहिए ये हमें वादे तौर पर 5 उसूल अल्लाह ताला ने बताए। आयत नंबर 23 और 24 में अल्लाह ताला ने फरमाया वबिल वालिदैन इहसाना, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबर अहदुहुमा औ किलाहुमा, जब तुम्हारे पास दोनों में से एक बूढ़ा हो जाए या दोनों बूढ़े हो जाए तो नंबर 1 फला तकुल लहुमा उफ्फ, इनको उफ नहीं कहना, तकलीफ की हल्की सी बात भी नहीं कहनी, नंबर 2 वला तनहरहुमा, इनको झिड़कना नहीं, नंबर 3 वकुल लहुमा कौलन करीमा, इनसे नरम लहजे में बात करना, नंबर 4 वख्फिज लहुमा जनाह ज़ुल्ल मिन रहमा, अपने बाजुओं को आजिजी से झुकाए रखना, नंबर 5 वकुल रब्बिर हमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, माँ बाप के लिए हमेशा ये दुआ मांगते रहे, ऐ अल्लाह इन दोनों पे रहम फरमा जैसे इन्होंने हमें बचपन में पाला। आज भी जब माँ बाप बूढ़े हो जाए घर के हालात में हमें कुछ पेचीदगियां नजर आए, हम घर के हालात को दुरुस्त करना चाहें तो आज भी आयत नंबर 23 और 24 का मुताला कीजिए, तिलावत कीजिए, इसमें आने वाले 5 उसूलों पर अमल कीजिए, अल्लाह ताला उस घर के हालात को दुरुस्त कर देगा। अल्लाह ताला से ज्यादा कोई माहिर नफ्सियात नहीं हो सकता, कोई माहिर अखलाकियात नहीं हो सकता, अल्लाह ताला के अहकाम पर अमल करने से हम घर के हालात को दुरुस्त रख सकते हैं। उसके बाद की आयत नंबर 40 में अल्लाह ताला ने मुशरिकीन के चंद और अकायद बताए, एक तो ये कि वो अल्लाह ताला की तरफ बेटियों की निस्बत करते थे, और दूसरा मुशरिकीन मक्का के बारे में ये बताया कि ये आखिरत की जिंदगी का इनकार करते हैं और ये कहते हैं क्या जब हम मर कर बोसीदा हड्डियां
हो जाएंगे तो क्या हमें नए सिरे से पैदा किया जाएगा। आयत नंबर 49 में अल्लाह ताला ने फिर जवाब दिया कि हाँ, हम तुम्हें एक तरह से नए सिरे से पैदा करते हैं जबकि तुम्हारा वजूद नहीं था, तो ऐसी सूरत में दोबारा जिंदा करना अल्लाह ताला के लिए बहुत आसान है। तीसरी बात अल्लाह ताला ने यहाँ ये बताई कि ये मुशरिकीन मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मौजजात का मुतालबा करते रहते हैं। कभी कहते हैं हम तब ईमान लाएंगे, जैसे नंबर आयत नंबर 90 से लेकर 93 तक ये बातें मजबूर हैं, कि कभी कहते हैं हम तब ईमान लाएंगे जब आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए जमीन से चश्मा जारी कर दें। कभी कहते खजूरों और अंगूरों का बाग लहलहा दें। कभी कहते कि हमारे ऊपर आसमान का टुकड़ा गिरा दें। कभी कहते हैं अल्लाह और फरिश्तों को हमारे सामने ले आए। कभी कहते हैं तुम अपने लिए सोने का घर बना कर दिखाओ अगर तुम नबी हो। कभी जो है वो ये कहते हमारे सामने आसमान पर चढ़ जाओ, वहां से कोई तहरीर और हिदायत लेकर आओ। अजीब गरीब किस्म की वो जो मौजजात या यूं कह दीजिए कि हैरान कुन बातें तलब करते थे। अल्लाह ताला ने समझाया कि आप इन लोगों के सामने ये कह दीजिए मैं अल्लाह का नबी हूं और कोई बात भी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ना कह सकता हूं ना कर सकता हूं। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने आयत नंबर 82 से लेकर 88 तक कुरान हकीम की आजमत और सदाकत का तज़किरा किया, कुरान मजीद के नाज़िल होने के मकासिद बताए। फिर उसके बाद आयत नंबर 61-65 में अल्लाह ताला की तरफ से इंसान को जो इज्जत दी गई उसका जिक्र किया और रूह का जिक्र किया। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने बताया कि लोग ये आपसे सवाल करते हैं रूह के बारे में, यसअलूनक अनिर रूह, तो आप कह दीजिए कुल रूहु मिन अम्र रब्बी, कि रूह मेरे रब का हुक्म है। फिर आयत नंबर 78 और 79 में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज तहज्जुद का हुक्म दिए जाने का जिक्र किया। दरअसल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तहज्जुद 5 नमाजें फर्ज होने से पहले फर्ज थी, तहज्जुद की नमाज। बाद में जब 5 नमाजें फर्ज हो गई तो फिर ये तहज्जुद की नमाज नफल और सुन्नत का दर्जा रह गई। फिर उसके बाद आयत नंबर 101 से 104 तक अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम और फिरौन का किस्सा जिक्र किया। आयत नंबर 105-106 में कुरान मजीद थोड़ा थोड़ा क्यों नाजिल होता है उसकी हिकमत बयान की। और सूरत बनी इसराइल के इख्तिताम में अल्लाह ताला के अस्माए हुस्ना का जिक्र किया और साथ ये जिक्र किया कि अल्लाह ताला शरीक, हर तरह के शरीक शिरकत से पाक है और अल्लाह ताला औलाद से भी पाक है, न उसके बेटे हैं न उसकी बेटियां हैं। इस तरह सूरह बनी इसराइल का इख्तिताम हुआ। उसके बाद 15वें पारे में सूरह कहफ का आगाज हुआ। सूरह कहफ, कहफ ये अरबी में गार को कहते हैं, क्योंकि इस सूरत में गार वालों का किस्सा बयान किया गया है इसलिए इसे सूरह कहफ कहते हैं। और आयत नंबर 9 से आयत नंबर 26 तक इसमें लफ्ज कहफ भी आया, सूरत का नाम भी आया और इस गार वालों के वाक़े का जिक्र भी अल्लाह ताला ने फरमाया। सूरह कहफ ये तरतीबी यानी कुरान हकीम की तरतीब के एतबार से, तरतीब तौकीफी के एतबार से ये सूरत नंबर 18 है और तरतीब नुज़ूली के एतबार से ये सूरत नंबर 69 है। सूरह कहफ ये मक्की सूरत है यानी हिजरत से पहले नाजिल हुई है। इसमें कुल 110 आयात हैं और 12 रुकू हैं। सूरह कहफ की अलग से फजीलत भी मुख्तलिफ अहादीस में आई है। चुनाचे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया, जैसे हज़रत अबू दर्दा रजी अल्लाह अन्हु की रिवायत है, सही मुस्लिम में रिवायत मौजूद है, सुनन नसाई में रिवायत मौजूद है, कि जो शख्स सूरह कहफ की आखिरी 10 आयात पढ़ेगा वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। इसी तरह सूरह कहफ के इब्तदाई जो 10 आयात है उनके बारे में भी यही फजीलत आई है और पूरी सूरह कहफ पढ़ने के बारे में भी फजीलत आई है। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स जुमे के दिन पूरी सूरह कहफ पढ़ेगा उसके लिए दो जुमों के दरमियान नूर पैदा हो जाएगा, जिसकी तशरीह उलमा ने ये की कि जो शख्स जुमे के दिन सूरह कहफ पढ़ लेगा तो एक जुमे से दूसरे जुमे के दरमियान अल्लाह ताला
इसको इस बंदे को पढ़ने वाले को एक नूर अता फरमाएगा जिसकी वजह से वो गुमराहियों से और फितनों से महफूज रह जाएगा। और दज्जाल के फितने वो तो जब आएगा जब फितना होगा, लेकिन आजकल के माहौल के मुताबिक अगर दज्जाल सामने नहीं है तब भी सूरह कहफ पढ़ी जाए तो अल्लाह ताला मौजूदा दौर के जो फितने हैं उससे इंशाल्लाह उसके बच्चों को उसके घर बार को अल्लाह ताला बचाए रखेगा। सूरह कहफ का आगाज अल्हम्दुलिल्लाह से हो रहा है। पूरे कुरान मजीद का आप मुताला करें तो आपको मालूम होगा कि पूरे कुरान मजीद की कुल 5 सूरतें ऐसी हैं कि जिनकी इब्तिदा अल्हम्दुलिल्लाह से हो रही है। एक तो आपने मुताला किया सूरह फातिहा का अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती है। फिर दूसरी सूरत जिसका खुलासा गुजर चुका सूरह अनआम, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू हुई। और तीसरी सूरत ये सूरह कहफ है जो कि अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू हुई। और तीसरी सूरत जो है वो सूरह सबा, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू हुई। और पांचवी सूरत जो है सूरह फातिर, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू हुई। तो कुल 5 सूरतें हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू हो रही हैं पूरे कुरान मजीद में। एक सूरह फातिहा, एक सूरह अनआम, एक सूरह कहफ, एक सूरह सबा और एक सूरह फातिर। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस सूरत के आवाज में अस्हाबे कहफ का जिक्र फरमाया। इस सूरत के अंदर कुल 3 वाकयात बयान हो रहे हैं और 3 मिसालें बयान हो रही हैं। सूरह कहफ के अंदर 3 वाकयात जो बयान हुए उसमें से एक वाकया तो अस्हाबे कहफ का है जो पूरा 15वें पारे में ही है, और दूसरा वाकया मूसा अलैहिस्सलाम और खिदर अलैहिस्सलाम का वाकया है जिसका अक्सर हिस्सा 15वें पारे में है और कुछ हिस्सा उसका वो 16वें पारे में इंशाल्लाह आएगा। और तीसरा किस्सा अस्हाबे कहफ का, अस्हाबे कहफ के सूरह कहफ के अंदर ज़ुल्करनैन का वाकया है जो कि पारा नंबर 16 में आएगा। तो गोया कि हम आज 15वें पारे के हवाले से अस्हाबे कहफ का जिक्र करेंगे और फिर उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम के वाकयात को भी 15वें पारे के खुलासे में हम सुन सकेंगे। पहला किस्सा जो अल्लाह ताला ने सूरह कहफ में बयान किया वो अस्हाबे कहफ का वाकया है। ये चंद साहिब ईमान नौजवान थे जिन्हें एक बादशाह जिसका नाम दकियानूस था, वो दकियानूस बादशाह जो था इन नौजवानों को, ईमान वाले नौजवानों को बुत परस्ती पर मजबूर करता था और हर ऐसे शख्स को कत्ल करता था जो कि उसकी शिरकिया बातों को कबूल नहीं करते थे। इन नौजवानों को एक तरफ माल दौलत के अंबार, ऊंचे ओहदों पर तकर्रुर और मेयार जिंदगी की बुलंदी जैसी तरगीबात भी दी गई, दूसरी तरफ इन नौजवानों को उस बादशाह ने, अब उनकी हुकूमत ने डराया, धमकाया, जान से मारने की धमकियां दी कि बादशाह की जो शिरकिया बात है उनको मानो। चुनाचे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बताया कि नौजवानों ने अपने ईमान की हिफाजत करने के लिए चलते चलते शहर से बहुत दूर एक पहाड़ की गार तक पहुंच गए। कहफ अरबी में गार को कहते हैं, इसीलिए इसका नाम सूरह कहफ है और इस वाक्य को गार वालों का वाकया यानी कहफ वालों का वाकया कहलाता है। अल्लाह ताला ने हमें कुरान मजीद में बताया कि इन नौजवानों ने गार में पना लेने का इरादा किया। जब गार में दाखिल हो गए तो अल्लाह ताला ने इन्हें गहरी नींद सुला दिया, यहां तक कि वो 309 साल तक सोते रहे। जब वो कई सौ साल, 300 साल के बाद जब वो बेदार हुए, जाहिर है हुकूमत भी बदल चुकी थी, तो अल्लाह ताला ने हमें कुरान मजीद में बताया कि जब नींद से बेदार हुए तो खाने की फिक्र हुई। उनमें से एक खाना खरीदने के लिए शहर आया, वहां उसे पहचान लिया गया क्योंकि 3 सदियों में हालात बदल चुके थे, वो करेंसी सिक्का बदल चुका था और वो मुशरिकों की जो हुकूमत थी वो खत्म हो चुकी थी और उस वक्त जो है वो ईमान वालों की हुकूमत थी। ईमान की खातिर अपने घर बार को छोड़ना और अपने ईमान को बचाने के लिए ये सारी बात अल्लाह ताला ने इस किस्से के अंदर जिक्र फरमाई। इस किस्से से जो सबक हासिल होता है वो ये कि मोमिन को ईमान के सिलसिले में बड़ा हसास होना चाहिए,
अगर कभी मादियत और ईमान में से दोनों में से किसी एक के इंतखाब करने का मरहला आए तो उसे ईमान की हिफाजत करनी चाहिए। और इन नौजवानों के बारे में अल्लाह ताला ने हमें मर कर दोबारा जी उठना उसकी बेहतरीन मिसाल भी इस वाक्य के अंदर हमें समझाई कि ये वही अल्लाह है जिसने इनको 300 साल तक उस गार के अंदर पड़ा रहने दिया, ना खाने की जरूरत पेश आई ना पीने की जरूरत पेश आई। एक तरह से अल्लाह ने उनको मौत दी हुई थी, दोबारा उनको अल्लाह ने जिंदा किया। इसी तरह अल्लाह ताला पूरी इंसानियत को एक दफा मौत देने के बाद दोबारा जिंदा करेगा और फिर इंसान के आमाल का बदला जो है वो उसे मिलेगा। इन असहाबे काफ के वाक़े के बाद फिर अगला वाक़या मूसा और खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या है, लेकिन इसके दरमियान अल्लाह ताला ने 3 मिसालें भी बयान फरमाई इंसानों को समझाने के लिए। अल्लाह ताला ने आयत नंबर 31 में पहली मिसाल दी और फरमाया कि 2 मर्दों की मिसाल देते हुए आयत नंबर 31 से आयत नंबर 44 तक अल्लाह ताला ने ये बागों वाला वाकया बताया। अल्लाह ताला ने इन आयत में समझाया कि इन दोनों में से एक शख्स ऐसा था जो कि इंतहाई कीमती बाग और फलों वाले बाग का मालिक था। इन बागात के अलावा माल और दौलत के और बहुत ज्यादा उसके पास वसाइल थे। दौलत की कसरत ने इस इंसान को फख्र और गुरूर और तकबुर में मुब्तला कर दिया। वो बड़े बड़े दावे करने लगा। उसे एक गलत फहमी हो गई थी कि यह मालदारी उसे हमेशा हासिल रहेगी, कभी जवाल नहीं आएगा, और फिर यहां तक उसका ख्याल था कि क़यामत कायम ही नहीं होगी और अगर हो भी गई तो मुझे वहां खुशहाली मिलेगी। दूसरा मर्द जो था वो ईमानदार था, ईमान वाला था। उस ईमान वाले दोस्त ने उसको समझाने की कोशिश की कि असबाब को खुदा का दर्जा मत दो, ये तुम्हारा माल और दौलत ये खुदा नहीं है, ये बागात खुदा नहीं है, इन्हें सब कुछ ना समझो, अल्लाह को हरगिज ना भूलो, इस कायनात में वही कुछ होता है जो अल्लाह चाहता है। लेकिन वो जो पहला बाग का मालिक था, दौलत ने उसकी आंखों पे ऐसी पट्टी बांध दी थी कि उसको ये बातें समझ में नहीं आती थी। अल्लाह ताला ने समझाया हमें इन आयात के अंदर कि फिर ऐसा हुआ कि उस मुतकब्बिर शख्स पर अल्लाह का अजाब आया और उसके बागात जलकर कोयला हो गए। तबाही और बर्बादी के बाद वो पछताने लगा, कहने लगा ऐ काश मैंने शिर्क न किया होता और असबाब को खुदा का दर्जा ना दिया होता। लेकिन अल्लाह ताला ने समझाया कि फिर उसके ये पछतावा कोई काम ना आया। चुनाचे मालूम हुआ कि हमें असबाब इख्तियार तो करने चाहिए लेकिन असबाब पर ईमान नहीं रखना चाहिए, असबाब को खुदा नहीं समझना चाहिए। माल और दौलत अल्लाह दे दे तो हमें शुक्र करना चाहिए, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उस माल को इस्तेमाल करना चाहिए। ये अल्लाह ताला ने हमें इस मिसाल से समझाया और हमें बताया कि ये सब नेमतें अल्लाह ही की दी हुई हैं। ये इंसान अल्लाह की नेमतों को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इस्तेमाल करे। और इस मिसाल से समझाया कि दुनिया की माल दौलत असबाब आ जाए, पैसा आ जाए, अच्छे हालात हो जाए, बागात हो जाए, तो ऐसी सूरत में इंसान को फख्र गुरूर और तकबुर में मुब्तला नहीं होना चाहिए। फिर दूसरी मिसाल अल्लाह ताला ने आयत नंबर 45 से बयान की। अल्लाह ताला ने फरमाया कि एक ये भी मिसाल है कि दुनिया की जिंदगी की मिसाल ऐसी है जैसे एक जमीन हो और उसमें से पैदावार उगती हो। अल्लाह ताला ने कहा आसमान से हमने पानी बरसाया, जमीन के अंदर पैदा करने की सलाहियत उभारी, फिर एक वक्त ऐसा आता है सब कुछ सूख कर चूरा चूरा हो जाता है, हवा के झोंके उसे उड़ाकर मुंतशिर कर देते हैं, तो कौन सी बात है जिसके करने पर अल्लाह कादिर नहीं है। तो अल्लाह ताला ने इस दूसरी मिसाल से ये समझाया कि जवाल और फना में दुनिया की जिंदगी इस बारिश की तरह है जो आसमान से बरसती है, उसकी वजह से पूरी सरजमीन सरसब्ज हो जाती है, फसलें लहलहाती हैं, फूल खिल जाते हैं, हर तरफ खुशनुमा मंजर दिखाई देते हैं, फिर इस कमाल पर जवाल आता है, फूल मुरझा जाते हैं, पत्ते झड़ने लग जाते हैं, फसल को काट दिया जाता है, उसे पैरों तले रौंद दिया जाता है, वो चूरा चूरा होकर बिखर जाती है। अल्लाह ताला ने समझाया यही हाल दुनिया की नेमतों का है। इंसान दुनिया की नेमतों को हमेशा हमेशा के लिए बाकी रहने वाला ना समझे। ये सेहत,
ये जवानी, ये जिंदगी, ये खुशहाली, ये ऐश इशरत सब आरजी हैं, कभी रहती हैं, कभी खत्म हो जाती हैं। असल चीज इंसान का ईमान और इंसान का अमल है जो इंसान के साथ आखिरत तक जाएंगे। ये सदका खैरात है, ये जिक्र तिलावत है, ये अच्छे अखलाक हैं, ये इंसान के काम आएंगे। तीसरी मिसाल अल्लाह ताला ने तकब्बुर और गुरूर की दी, जो आदम अलैहिस्सलाम और इबलीस का वाकया है कि किस तरह अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया कि किस तरह अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के लिए हुक्म दिया और कि इबलीस को कि तुम सजदा करो आदम को, लेकिन काना मिनल जिन्न फफसक अन अम्र रब्बी, वो जिन्नात में से था, उसने अपने रब की नाफरमानी की। अल्लाह ताला ने फिर ये समझाया कि इंसान को शैतान की तरह घुमंड में, फखर में, गुरूर में मुब्तला नहीं होना चाहिए, अल्लाह के अहकाम पर अमल करना चाहिए। इन तीन मिसालों के बयान करने के बाद फिर उसके बाद 15वें पारे में मूसा अलैहिस्सलाम और खिदर अलैहिस्सलाम के वाक़े का आगाज होता है, जिसमें अल्लाह ताला ने हमें बहुत से सबक दिए। सूरह कहफ़ की आयत नंबर 60 से 15वें पारे के अख्तिताम तक मूसा अलैहिस्सलाम और खिदर अलैहिस्सलाम के वाक़े का जिक्र है। फिर 16वें पारे के आगाज में भी हजरत मूसा और खिदर के इस वाक़े का कुछ हिस्सा मौजूद है। ये दूसरा वाकया, पहला वाकया अस्हाबे कहफ का था सूरे कहफ में, और अब दूसरा वाकया जो आ रहा है वो मूसा और खिजर अलैहिस्सलाम का वाकया है। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को जब ये इत्तला दी कि समुंदर के किनारे एक ऐसे साहब रहते हैं जिनके पास ऐसा इल्म है जो आपके पास नहीं है, यहाँ अभी से ध्यान में रख लेना चाहिए कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इल्म तशरीई दिया था, इल्म शरीयत दिया था, यानी जिंदगी गुजारने का इल्म, ये राह हिदायत, ये मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये वाला इल्म दिया था। लेकिन खिदर अलैहिस्सलाम के पास तकवीनी इल्म था। तकवीनी इल्म कहते हैं ये ऐसा होगा, ऐसा होना चाहिए, अब आगे जाकर ऐसा होगा, ये हालात बनेंगे। ये तकवीनी इल्म जो है ये अल्लाह ताला ने खिदर अलैहिस्सलाम को दिया हुआ था। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि समुद्र के किनारे एक ऐसे साहब रहते हैं जिनके पास ऐसा इल्म है जो आपके पास नहीं है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उनकी तलाश में निकल खड़े हुए और चलते चलते समुद्र के किनारे पहुंच गए। यहाँ उनकी मुलाकात हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से हुई और मूसा अलैहिस्सलाम ने खिजर अलैहिस्सलाम से कहा कि मुझे अपने साथ रहने की इजाजत दे दें, लेकिन उन्होंने इस शर्त के साथ इजाजत दी कि आप कोई सवाल नहीं करेंगे। मूसा अलैहिस्सलाम से कहा खिजर अलैहिस्सलाम ने, आप मुझे सवाल कोई नहीं करेंगे, वादा कर लिया। लेकिन फिर तीन अजीब वाकयात पेश आए जिनका जिक्र अल्लाह ताला ने इन आयात में किया। पहला वाकया ये पेश आया कि हजरत खिदर अलैहिस्सलाम ने एक कश्ती, जो अच्छी भली कश्ती थी, उसके एक तख्ते को उखेड़ डाला और जिसके मालिकान ने उस कश्ती में इन दोनों को बगैर किराए के बिठाया था। इस पर मूसा अलैहिस्सलाम फिर उलझे कि एक बगैर किराए के एक बंदे ने बिठाया है, एहसान किया है, और उसी के कश्ती के एक तख्ते को घेर डाला। दूसरा वाकया ये पेश आया जो अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि खिजर अलैहिस्सलाम ने एक मासूम बच्चे को कत्ल कर दिया। तीसरा वाकया ये पेश आया कि एक गांव में गुजरे मूसा और खिजर, तो एक बोसीदा दीवार थी, वहां उस गांव वालों ने इनका इकराम भी नहीं किया, खाना वाना भी नहीं खिलाया, लेकिन उनकी एक गिरती हुई दीवार थी, उसको बगैर पैसों के हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने दोबारा ठीक कर दिया, दोबारा तामीर कर दी। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम तीनों मौके पर खामोश ना रह सके, बोल पड़े कि आपने ऐसा क्यों किया। पहले वाक़े पर भी कहा कि ऐसा क्यों किया, दूसरे वाक़े पर भी कहा ऐसा क्यों किया, तीसरे वाक़े पर भी फिर बोल उठे कि ऐसा क्यों किया। अब जब तीसरी दफा सवाल किया तो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने जुदाई का ऐलान कर दिया कि अब आप मेरे साथ नहीं चल सकते। फिर अल्लाह ताला ने अगली आयात में इन तीनों वाकयात की असल हकीकत हजरत खिजर अलैहिस्सलाम के जरिए बयान करवाई और कहा कि क्या वजह थी। अब देखिएगा तकवीनी इल्म कि आगे चलकर क्या होना था, ये इल्म अल्लाह ताला ने खिजर अलैहिस्सलाम को दिया हुआ था। वो कश्ती के तख्ते वाला वाकया हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने बताया कि कश्ती के तख्ते को इसलिए तोड़ा था क्योंकि आगे जहां कश्ती ने जाना था वहां एक जालिम बादशाह था, तो उसके बंदे खड़े थे। उनका ये तौर तरीका था कि जो सही सालिम और नई किश्ती आती थी उसको जबरदस्ती छीन लेते थे। चुनाचे खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा, मैंने इसमें तख्ता उखेड़ कर एक ऐब पैदा कर दिया, तो अब ये कश्ती उन जालिमों के हाथों में जाने से बच गई, इन गरीबों का जरिया माश महफूज रहा।
फिर खिजर अलैहिस्सलाम ने बताया कि बच्चे को इसलिए कत्ल किया था मैंने क्योंकि ये बड़ा होकर वालिदैन के लिए बहुत बड़ा फितना बन सकता था, जिसकी वजह से मुमकिन था कि वो एक कुफर के अंदर मुब्तला कर देता। तो अल्लाह ताला ने चाहा कि ये बड़े नेक वालिदैन हैं और कहीं ये भी कुफर में मुब्तला ना हो जाए, इसलिए अल्लाह ताला ने इसे मारने का हुक्म दिया और इसके बदले में अल्लाह ताला ने इन माँ बाप को और औलाद देने का फैसला कर दिया। अब ये भी एक तकवीनी इल्म था। फिर तीसरे वाकये के बारे में हजरत खिज्र अलैहिस्सलाम ने वदाहत की जो आयात में मौजूद है कि मैंने क्यों गिरती हुई दीवार तामीर की हालांकि वहां के लोगों ने मेरा मुझे खाना नहीं खिलाया, इकराम नहीं किया हमारा। इसलिए कि गिरती हुई दीवार जो थी वो इसलिए तामीर की क्योंकि वो दो यतीम बच्चों की मिल्कियत थी, उनके वालिदैन अल्लाह के नेक बंदे थे, दीवार के नीचे खजाना छुपा हुआ था उन्हीं बच्चों के लिए। अगर वो दीवार गिर जाती तो लोग खजाना लूट लेते और नेक वालिदैन के ये दो यतीम बच्चे इससे महरूम हो जाते। तो अल्लाह ताला ने खिजर अलैहिस्सलाम के जरिए उस दीवार को दोबारा तामीर करवा दिया ताकि ये जवान होने के बाद इस खजाने को निकाल कर अपने काम में ला सके। तो हजरत मूसा और खिजर अलैहिस्सलाम के वाक़े को अल्लाह ताला ने जिक्र किया जिससे कि हमें समझ में आता है कि हमारी जिंदगी में भी अगर अजीब गरीब वाकयात अल्लाह ताला सामने ले आए तो इसमें बड़ी हिकमतें और हकायक पोशीदा होते हैं। हमें अल्लाह पर ईमान लाना चाहिए कि सब कुछ करने वाला अल्लाह है। इसी के साथ सूरह कहफ का वो हिस्सा जो कि 15वें पारे के अंदर था उसका खुलासा मुकम्मल हुआ, 16वें पारे का आगाज, और उसमें भी सूरह मूसा और खिजर के वाक्य का कुछ हिस्सा बयान होगा इंशाअल्लाह अल अजीज। व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।